हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू ब्रूनोज लिटिल पॉज। आज हम ब्रूनो को कुछ वियर्ड साउंड सुनाने वाले हैं और उसका रिएक्शन देखते हैं कैसा आता है, फनी, एंग्री या स्कैर्ड। सो विदाउट वेस्टिंग टाइम लेट्स गो। सो गाइज, हमने स्पीकर रख दिया है यहाँ पे इसके नीचे, ये आपको दिख रहा होगा ऊपर उठा हुआ है। हमने इसके नीचे स्पीकर रख दिया है और अब हम सबसे पहली साउंड चलाते हैं। 1 2 3। गाइस, ये बिल्कुल पागल हो गया उस साउंड के पीछे। गाइस, अब आते हैं सेकंड साउंड पे। 1 2 3। अगर आपको सुनाई दे रही हो तो ये है सेकंड साउंड। गाइस, ये बिल्कुल डर गया इस साउंड से। गाइस, आप इसका रिएक्शन देख सकते हैं, बहुत पागल हो गया अपने बेड पे। गाइस, अब प्ले करते हैं नेक्स्ट साउंड। इसमें तो गाइस ये चुप करके बैठ ही गया है। एंड गाइस, अब लाते हैं नेक्स्ट साउंड। गाइस, ये टिपिकल स्क्वीलिंग की तरह अपना फेस इधर उधर हिला रहा है। गाइस, अब प्ले कर रहे हैं हम नेक्स्ट साउंड। सो हियर इट गोज। गाइस, ये बहुत डर रहा है इस साउंड से। हॉरर साउंड है ये। सो गाइस, अब नेक्स्ट साउंड पे आते हैं इन 3 2 1। गाइस, ये इसकी टॉय की भी साउंड है, तो उसको ये ना लग रहा हो कि कहीं इसका टॉय पड़ा हुआ है नीचे, इसलिए ये पागल हो गया है। एंड लास्ट साउंड फॉर द डे इन 3 2 1। गाइस, इससे तो ये बहुत डरेगा। सो गाइस, आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर आपको पार्ट 2 चाहिए तो डू कमेंट इन द कमेंट बॉक्स। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो, एंड अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। और हमने ब्रूनो का एक इंस्टाग्राम पेज बनाया है जिस पे डेली अपडेट्स आएंगे, तो उसे फॉलो करना मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। टिल देन, पीस आउट।